हम सबके पास कोई ना कोई प्रतिभा होती है, फिर दुनिया उसे समझे या न समझे। ऐसे ही सन 1950 में जन्मे मिशेल लाटो थे, जो अपने जीवन में 18 साइकिल और 15 टीवी गिलास जैसी चीजें खा चुके थे। लेकिन इनकी हद जब पार हो गई, जब इन्होंने पूरा का पूरा हवाई जहाज ही खा लिया। कई डॉक्टर ने उनके शरीर की जांच की और जांच में यह पता चला कि मिशेल के पेट के आंतों की झिल्ली काफ़ी मोटी थी और पाचन तंत्र भी काफ़ी मजबूत था। उनका शरीर सामान्य इंसान की तरह नहीं था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और इसे इफेक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।